वेलकम बैक टू द नदर वीडियोस। आज मैं अपने ये नया स्टैंड से ब्लॉग कर रहा हूँ और डैडी को बहुत डर लग रहा है कि गिर गया तो हाँ गाइस आपको सीधा पहाड़ पे मिलता हो यार, क्योंकि अभी अगर ये गिरा तो डैडी मेरा खेल ही खत्म। भाई चलो आपको मिलता हूँ सीधा पहाड़ पे। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हम आए हुए हैं ब्रिज के ऊपर, आप देख सकते हो पूरा। गाइस अभी ये कैमरा बिल्कुल नहीं हिलेगा बाइक के ऊपर, बस थोड़ा थोड़ा शेक हो रहा है ये। आपको बाइक राइडिंग भी अब दिखेगी रोज, जब भी हम बाइक पे जाएंगे आपको ये रोज दिखेगा। गाइस ये देखो पहाड़, अभी हम यहाँ पे ही जाने वाले हैं। जैसे टर्न लेंगे ना ब्रिज से तो हम पहाड़ जाएंगे। गाइस ये वाला पहाड़ है ना, वहाँ पे जाएंगे। चलो चलते हैं। अभी हम आ चुके हैं पहाड़ के रोड पे, आप देख ही सकते हो ये हूँ मैं। और गाइस यहाँ पे देख सकते हो, ओ भाई साहब ये ब्रिज है ना, यहाँ से ही हम आए थे। भाई इसमें पेट्रोल देखो एम्प्टी, क्योंकि ये खराब है। चलो चलते हैं, यहाँ से टर्न मारना है। भाई अब बहुत तगड़ा रोड आने वाला है डैडी। और फिर मैं फेस कैमरा कर, आप देख सकते हो भाई। भाई कैमरा बिल्कुल नहीं हिल रहा है डैडी, कैमरा बिल्कुल नहीं हिल रहा है गाइस। और चाहे तो मैं इधर से भी बंद कर सकता हूँ इसे, ऐसे रखते हैं। हाँ गाइस अब मैं इसको दूर भी कर सकता हूँ, ऐसे पूरा दूर और ये पास। सही है ना भाई? ये रोड कैसा है डैडी? भाई कैसा रोड है? ओ भाई हम पहाड़ पे जाके बहुत सारे फोटोज भी खींचने वाले हैं। मेरे को तो पसंद है ये सिनेमैटिक। गाइस ये सिनेमैटिक में निकालूं क्या वीडियो में? भाई आप लोग भी बोलो। भाई कितने से ग्रीन ग्रीन पत्ते हैं, पहाड़ पे जा रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर हम यहाँ जाए ना तो मंदिर आता है गाइस। टॉप पे भी मंदिर है, बट यहाँ पे भी एक मंदिर आता है। ओके ये देखो कितना मस्त है पूरा ऊपर से। डैडी माइंड पर आप ये सोच रहे हो कि तेरे फोन की तो क्या कर रहे हैं? हाँ गिराऊं मैं। और यहाँ पे देखो ये भी है, मतलब खाई है खाई। भाई अभी गाड़ी कितने गियर, थर्ड गियर पे है भाई। थर्ड गियर पे बाइक पूरी ऊपर जा रही है। सेकंड गियर पे जाएगी ना डैडी बाइक तो? हाँ तो अभी थर्ड गियर पे क्यों है? हाँ देखो गाइस थर्ड गियर। भाई यहाँ पे इतना गर्म है ना गाइस, आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे बहुत ठंडी भाई, बट यहाँ पे बहुत गर्म है यार डैडी। ये देखो यहाँ पे ही रुका दिया पूरा पूरा। बेलापुर का नज़ारा दिख रहा है भाई। ये सिनेमैटिक में सिर्फ 3x वीडियो पूरा ऐसे पूरा शहर दिख रहा है। देखो कितना दूर है, ये देखो ऊपर से दिखो। ये फूल है, इसका एंड है भाई। चल गाइस को पता ना अभी मैंने नया लिया है। गाइस अभी मैंने नया स्टैंड लिया है। ए रोया नहीं है, नहीं रोया है हर चीज भाई, वो फिट है, हिल जा ही नहीं रहा है अंदर भाई। आ गया, चलो अब सही है। गाइस अभी पानी की स्मेल आती है भाई। टीचर बोलते पानी की कभी स्मेल नहीं होती ये पानी की स्मेल आ रही है भाई, बोलो। ओ भाई ये आ गए पहाड़ के टॉप पे। ऐसा ये देखो यहाँ से पूरा बेलापुर दिखेगा आपको। ये देखो पूरा बेलापुर गाइस, ये देखो पूरा बेलापुर।
भी आपको मिलते हैं। सो गाइस यहाँ पे बहुत कुछ है यार, यहाँ पे बहुत कुछ है गाइस, आप देख ही सकते हैं। यहाँ पे एक मंदिर भी है पास में, तो पीछे गाड़ियाँ भी रहती है। यहाँ से पूरा बेलापुर दिखता है गाइस, देख रहे हो, पूरा बेलापुर का स्टेशन गाइस, वो स्टेशन है। और यहाँ पे एक मंदिर है। हाँ, हमारे घर से ना ये वाला मंदिर भी दिखता है ना डैडी? तो देखो, और चलो चलते गाइस। हाँ हाँ, बहुत अच्छा है। ये देखो हिल नहीं रहा है कैमरा गाइस। ये देखो यहाँ पे वाटर गाइस। यहाँ पे बहुत गर्म क्यों है डैडी? It's hot. But I like this kind of hotness Oh because it's given us a strength. yeah, Body need heat. yeah, body need cold also and heat Because also. some toxic elements should go out of the body Yeah. in the form of sweating. We have sweat. Okay. That has to come out from the body. This is but not so much hot. We need cold also, right? Yeah, cold also. But if your body is not getting sweat, the inner, all toxic chemicals, elements, toxic. Yeah. has to But come out. sometimes I don't get wet. You need to then exercise more and do some But work. your tummy is so big. Yeah, because I'm aged. It is all about my age. You're so small. So why you are not doing exercise? You I- get a dumbbell at home. I didn't get time, but yeah, I have to do exercise. You get time at Saturday, Sunday, right? Yeah, I actually get a time, but I'm quite. Hey, something is there. Ah, Let's go there. okay. My hand is paining now with it. Show someone what is there. Oh, so guys, here is very traffic. Guys, there is so. I think everyone come to pray the God. Something happening right here. Something. Oh, the road is very untight. Okay. What is happening here, Daddy? So from here also we get our city to see. The program is there. Yeah, something of God. This we can see. Rajasthani people. Rajasthani. They are having some Okay. kind of puja part there. So much udam khadam road. ऐसे And see that the bike is got active petrol has been. finish. Shall we help them? No, No. not at the mountain. Why? Why did he? Or what is it? Lepto. Pepto is just delivering something else. From the road only. This is also a place for I don't know what. Here. No, everyone stay here also, no, Yeah, sometimes. they come here for their good time in the sense like many young girls and boys are coming here to get some refreshment from the nature. They love nature, all nature lovers. Oh, everybody likes nature. Yeah. I like so much cold nature. But see, for chutti, for vacations, I need summer. yeah, I always want more chuttis. Then we can go water park also. His We can. attendance percentage is 78. What? 78% your attendance number. Attendance number? Yeah. What attendance number? You attend school 78% only. What? No. I didn't. 22% you are absent. Hey, no. I'll show you. I'm not lying. Hey, you are. No, you are.
later? Because I was not well. Yeah, many times. Yeah. Many times he finds the reason not to go. Arre no. He wants to go to Nani's house. Arre He no, wants to I go was to- really not well. Okay, that's okay. I was not really not well. From here it will be on sector 6. Wait, my mom is calling. Why अभी? बेइज्जत कर दिया मैं बोला कब से? भाई, गुजराती में गाली पड़ी। भाई चलो अभी सब्जी भी लेना है, समोसा भी ले लेंगे। भाई, गुजराती में जो गाली पड़ी है, भाई इसकी माँ गुजराती है। भाई बहुत गालियाँ दी। हाँ भाई, एक तो मेरे को फंक्शन स्कूल में 4 बजे जाने का है, अभी तो 1:50 हो गया, 2 बज गए भाई। बड़े, मैं ये कैमरा लेके आऊंगा तेरे स्कूल क्यों? रिकॉर्डिंग के लिए। निकलना कहीं सबको आज शायद से मेरा परफॉर्मेंस भी देखने मिलेगा, ठीक है? बहुत अच्छा डांस करता है ये। हाँ, अभी हम शिवराज ढाबा जा रहे हैं। हाँ, ओके, लेट्स गो टू शिवराज ढाबा। ओके, भाई कितना ऊपर था ये। इसलिए आपको एक चीज दिखाऊं, मेरे पास ये भी है, देखो लाइट। अभी आपको दिख नहीं रहा होगा बट ये लाइट है असल में। यहाँ पे डैडी देख रहे हैं। नहीं, अभी नहीं है ब्लूटूथ, इसमें ब्लूटूथ भी होता है गाइस। अभी मैं रिकॉर्डिंग बंद कर रहा हूँ क्योंकि अब मेरे को ये पकड़ना है। सो गाइस, आपको सीधा घर मिलते हैं। अभी हमारे शिवराज ढाबा, हमें खाना लेना है, मतलब थोड़ा सा वो लेना है ना। सो यहाँ पे बहुत कुछ है। साइड में AC रूम है गाइस, साइड में इधर AC रूम है। और यहाँ पे महाराज गाइस देखो, यहाँ पे शिवाजी महाराज भी है और यहाँ पे पेमेंट भी है। हाँ, हाल मेरा कैसे हुआ है शादी। वो आप ना ये क्लिप देखो, ये हमारा जो तो गेट खोलता है। वो था फंक्शन एनुअल डे का डांस, उसमें मैं फेस किया तो अब जाके एनुअल डे। हाल मेरा कैसे हुआ है शादी। वो आप ना ये क्लिप देखो, ये हमारा जो तो गेट खोलता है। वो था फंक्शन एनुअल डे का डांस, उसमें मैं फेस किया तो अब जाके एनुअल डे। मेरा परफॉर्मेंस बढ़िया लगा तो इस वीडियो पे लाइक कर दीजिए। और अभी हम जा रहे हैं मंदिर। सो चलिए चलते हैं। भाई मेरे मुंह पे पूरा मेकअप किया था भाई, ये तो थोड़ा है अभी, वो तो घर जाके निकाल दूंगा। भाई पूरा मेकअप किया है मेरे मुंह पे। भाई मैं रोड पे ऐसे जाता तो कैसा लगता भाई, बोलो एक चीज, रोड पे जाता तो कैसा लगता? हगी बगी दिख रहा, हगी बगी पूरा। सो गाइस, अभी यहाँ पे मंदिर है, वहाँ अभी हमें वहाँ जाना है। यहाँ पे रुक गए हम लोग, चलते हैं, यहाँ पे चलते हैं गाइस। मैंने अभी स्टैंड नहीं लाया है गाइस, मैं तो ऐसे करके देखो, मेरे हाथ में स्टैंड नहीं है, मैं हाथ से ब्लॉक कर रहा हूँ। सो यार बहुत हिल रहा है मोबाइल, आई नो। डैडी ने स्टैंड नहीं लाया, पीछे रह गए लोग। चलो गाइस, मैं जूते में हूँ, देख रहे हो, स्कूल के जूते में मैं आया हूँ भाई, स्कूल के जूते। भाई मैं परफॉर्मेंस बढ़िया था, मैं इस साल में हूँ, इस साल ठीक है, जाके देख लो। यहाँ पे मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ, कैसे हम लोग यहाँ से जाते हैं, इजी वे। ये चलो हम तो यहाँ से आ रहे हैं। चलो भाई, डैडी यहाँ से आए। डैडी आपको मेरा परफॉर्मेंस कैसा लगा?
बहुत बड़ी, एकदम बहुत बड़ी, एकदम एकदम कड़क, एकदम टकला होती है। तगड़ा बता। इन लोग पीछे रह गए। ये मेरी दादी है, ले जरा। ये मेरी मम्मी है और ये खतरनाक लड़की मेरी बहन ये है। गाइस चलते हैं। ओह शिट, गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, अभी हम आ चुके हैं हनुमान जी के मंदिर। यहाँ पे डीडी राम लिख रहे हैं। गाइस यहाँ पे देखो कष्टभंजन है। अभी मैं थोड़े यहाँ पे फोटोज भी खींचता हूँ। राम मंदिर जा रहे हैं, मतलब बाहर ही उस मंदिर के बाहर से ही दर्शन। चलो, आपको पीछे बहुत सारे मंदिर दिख रहे होंगे। सामने भोलेनाथ जी का भी मंदिर है। ये रहे राम मंदिर, श्री राम। कर लो गाइस दर्शन। कर दिया? ओके ओके। सो गाइस अभी हम आ चुके हैं घर के पार्किंग साइड पे। जैसे कि आप देख सकते हो सीढ़ी चढ़ते हैं। मम्मी मम्मी जरा चाबी चाबी, ना तेरी माँ। मम्मी चाबी, बॉटल उठा ना, ये सब उठा ना। मम्मी ऐसे नहीं कर। मम्मी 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 चाबी।